खांसी जुकाम लगने पर नाक बंद हो जाती है, तो ऐसी स्थिति में नेजल ड्रॉप का उपयोग किया जाता है। नेजल ड्रॉप में सोडियम क्लोराइड होता है। इसे आप आसानी से घर पर भी बना सकते हो। मार्केट में कॉस्ट करीब 50 से 60 रुपए है, और घर पर आप बनाने का जो तरीका है, आधा चम्मच आपको नमक लेना है और 500 ml आपको पानी लेना है, उसका घोल बना लेना है और ड्रॉपर की सहायता से, हमेशा याद रखना, ड्रॉपर की सहायता से बच्चे की नाक में 1 या 2 बूंद आपको डालनी है। दिन में करीब आप ये 5 से 6 बार डाल सकते हैं। बहुत ही सेफ है और बच्चे की नाक खुल जाएगी, बच्चे आसानी से सांस ले पाएगा। इसके साथ साथ आप बच्चे को होम रेमेडीज भी दे सकते हैं, जैसे अदरक, तुलसी, शहद का एक काढ़ा बना के दे सकते हैं, अगर बच्चा 6 महीने से ज़्यादा का है तो। और यदि बच्चे की ज़्यादा तबीयत खराब है, सर्दी खांसी जुकाम ज़्यादा दिक्कत हो रहा है, तो आप अस्पताल में संपर्क करना चाहिए।